हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज बना रही हूँ मैं चाय, स्पेशल चाय जो कि सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही अच्छी है। मुझे ठंड लगी हुई है, काफ़ी कोल्ड है मुझे और मेरी तबीयत काफ़ी ख़राब है, इस वजह से मैं अपने लिए चाय बना रही हूँ। तो आप देखिए चाय मैं कैसे बनाती हूँ और ये सर्दी जुकाम एकदम ख़त्म कर देगी और काफ़ी फ़ायदा करती है। तो मैं अपने लिए बना रही हूँ। तो यहाँ मैंने गैस को ऑन कर दिया और जितनी मुझे बनानी है उतना पानी मैंने ले लिया। तो यहाँ मैं अपने लिए बना रही हूँ बस। तो मैंने 1 कप पानी ले लिया है और यहाँ मैंने कुछ इलायची ले ली है और हरी इलायची ले ली है, काली मिर्च ले ली है, लौंग ले ली है, सौंठ पाउडर ले लिया है और थोड़ा सा मैं इसमें से अदरक भी डालूँगी कूट के इसमें, और चीनी पत्ती तो हम डालेंगे और थोड़ा सा दूध डालेंगे। तो चलिए इसको कैसे बनाना है वो मैं बता देती हूँ। तो यहाँ मैंने अदरक लिया है 1 टुकड़ा, इसको मैं कूट लूँगी अच्छी तरह और इसको चाय में डाल देंगे। अदरक की चाय तो सर्दी में सभी पीते हैं, लेकिन जो चीज़ें मैं इसमें डालूँगी उससे चाय का टेस्ट तो अच्छा आता ही है और हमारी खांसी जुकाम के लिए बहुत अच्छा है। तो ये है वो सब सामान जो मैं चाय में डालूँगी, लेकिन ये ज़्यादा क्वांटिटी में है, इतना नहीं डालूँगी। तो मैं इसमें से थोड़ी काली मिर्च मैंने बचा ली है और लौंग में 2-3 लौंग ले रही हूँ, इसमें से 2-3 लौंग मैंने डाल दी इसमें। इसको कूट के डालूँगी और इलायची भी मैं 2 ही डालूँगी, 2 बचा लूँगी। और सौंठ पाउडर तो हम ऐसे ही डाल देंगे। तो सौंठ का पाउडर ले लिया मैंने ये, क्योंकि सौंठ काफ़ी गर्म होती है और बहुत फ़ायदा करती है। सौंठ का पाउडर मैंने डाल दिया है और इसमें से मैंने लौंग, काली मिर्च और हरी इलायची कूटने के लिए ले ली है। अब मैं इसको कूट के डाल देती हूँ। अब ये सारी चीज़ें मैंने इसमें कूट ली हैं। अब मैं इसमें चाय में डाल देती हूँ और इसको हमें काफ़ी अच्छी तरह पहले इसको उबालना है। काफ़ी उबालेंगे हम इसको, उसके बाद हम इसमें चीनी पत्ती डालेंगे। अब चाय में उबाल आने लगा है, तो ये चीज़ें अच्छी तरह उबालेंगे तो इसका काफ़ी असर इसमें आ जाएगा, जिससे कि हमारी खांसी जड़ से ख़त्म होगी और जुकाम सर्दी जो भी हमें लगा हुआ है वो ठीक हो जाएगा। तो अब इसमें मैं डाल दूँगी चीनी। आप काली चाय बना के भी पी सकते हो, इसकी ज़रूरी नहीं कि आप दूध भी डालें, लेकिन मैं दूध के बिना चाय नहीं पीती हूँ, तो इसलिए मेरे को दूध डालना है। तो चीनी पत्ती भी टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालेंगे जितनी आप पीते हो। और यहाँ पत्ती भी मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने इसमें डाल दी। अब इसको अच्छे से उबालेंगे काफ़ी। और ये देखिए चाय में कितना अच्छा उबाल आ गया। चाय को मैं काफ़ी देर तक खदका रही हूँ। जितना हम इसे उबालेंगे उतना ही इसका टेस्ट भी अच्छा आएगा, उतना ही इसका असर भी होगा। तो अब इसमें दूध डाल देंगे। दूध मैं कम ही डालूँगी, ज़्यादा दूध नहीं डालूँगी इसमें। और ज़्यादातर तो आप अगर इसको काली ही पीते हैं तो ज़्यादा फ़ायदा करेगी। अगर आप काली नहीं पीना चाहो तो आप इसमें थोड़ा दूध जरूर डालिए। अब इसे अच्छे से उबालेंगे। अब 5 मिनट तक मैं इसे उबालूँगी। और चाय हमारी उबल रही है अच्छे से। और जितना हम उबालेंगे उतना अच्छा इसका टेस्ट आता है, पीने में भी टेस्टी लगती है और हेल्थ के लिए तो है ही अच्छी। तो खांसी जुकाम जब भी आपको सर्दी लगी हुई हो या बच्चों को लगी हुई हो तो आप बना के इस तरह से दीजिए, काफ़ी आराम मिलेगा। आप इसमें दालचीनी का पाउडर भी डाल सकते हो, तो मैंने नहीं डाला, मुझे उसका टेस्ट अच्छा नहीं लगता है। आप इसको दिन में 2 बार बना के पी लीजिए, काफ़ी है। 2 टाइम पी लीजिए, उससे हमें काफ़ी फ़र्क नज़र आएगा। एक बार सुबह पी लीजिए, एक बार शाम को पी लीजिए और एक दिन से ही आपको पहले दिन से ही फ़र्क नज़र आएगा। और यहाँ देखिए हमारी चाय का कलर चेंज हो गया है, कितना अच्छा कलर आ गया चाय का और सारी चीज़ों का असर इसमें आ गया है। तो अब ये बहुत फ़ायदेमंद चाय बन गई है। इसमें आप तुलसी के पत्ते भी डाल सकते हो। तो अब मैं इसको छान लेती हूँ। और ये देखिए मेरी चाय बनके रेडी है। और आप भी ऐसी बना के पीजिए अगर आपको खांसी जुकाम सर्दी लगी है तो, बहुत फ़ायदेमंद चाय है। तो वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।